ये 100 साल पुराना नुस्खा हमेशा काम करता है। इसके लिए 50 ग्राम अदरक को छील करके छोटा छोटा काट लेंगे। उसमें 3-4 लौंग, 3-4 छोटी इलायची और 10-12 काली मिर्च डाल करके थोड़ा सा पानी डाल करके पेस्ट बना लेंगे। अब इस पेस्ट को छन्नी से छान लेंगे। अब किसी फ्लैट सरफेस पे देसी घी लगा करके अच्छी तरह से ग्रीस करके आइसक्रीम वाली स्टिक लगा देंगे। अब एक पैन में 1 चम्मच देसी घी और 100 ग्राम गुड़ डाल करके थोड़ा सा पानी डालकर धीमी आंच पे अच्छी तरह से मेल्ट करेंगे। गुड़ को इतना पकाना है कि जब तक वो पानी में डालने पे बिल्कुल कड़क ना हो जाए। अब इस कंसिस्टेंसी पे हम गैस बंद कर देंगे और जो स्टिक हमने लगाई थी उस पे छोटी छोटी सी टॉफी की शेप में हम गुड़ को गिरा लेंगे। ठंडा होने के बाद गुड़ वाली जिंजर कैंडी रेडी हो जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए।